ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن اکیڈمی کی جانب سے خلاصہ قرآن کا سلسلہ چل رہا ہے آج ہمارا 27واں پارہ ہے 27واں پارہ چند صورتوں پر مشتمل ہے جس میں سب سے پہلے سورۃ الزاریات اس کے بعد سورۃ الطور سورۃ النجم سورۃ القمر سورۃ الرحمن جس کو عروس القرآن قرآن کی دلہن کا لقب بھی دیا گیا سورۃ الواقعہ اور سب سے آخر میں سورۃ الحدید ہے یہ ساری صورتیں تقریباً مکی صورتیں ہیں اور مکی صورتوں میں زیادہ تر قیامت کے احوال کا تذکرہ ہوتا ہے توحید کا تذکرہ ہوتا ہے رسالت کا تذکرہ ہوتا ہے انبیاء علیہ السلام کے واقعات کا تذکرہ ہوتا ہے جنت اور جہنم کے احوال کا تذکرہ ہوتا ہے تو ان تمام صورتوں میں بھی تقریباً یہی احکامات اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے باقی ہر صورت کے اندر کوئی نہ کوئی خصوصیت کوئی خاص بات اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی سورۃ الزاریات میں بڑی اہم آیت وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ ہم نے انسانوں اور جنات کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے تخلیق انسان کا مقصد بیان فرمایا کہ ہر جو بھی کام دنیا کا ہوتا ہے اس کا کوئی نہ کوئی مقصد کوئی نہ کوئی ذریعہ کوئی نہ کوئی نتیجہ ہوتا ہے تو اللہ نے یہ جو اتنی بڑی کائنات بنائی انسان کے صدقے بنائی انسان کے لیے بنائی اس میں ہر چیز کو انسان کی ضرورت کے لیے اللہ نے پیدا فرمایا لیکن انسان کو اللہ نے کس کے لیے پیدا فرمایا اللہ نے اس مقصد کو اس آیت میں بیان فرمایا کہ ہم نے انسانوں اور جنات کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا کہ اصل مقصد انسان کا اس دنیا میں آنے کا وہ مقصد کیا ہے صرف اللہ کی عبادت جب مقصد یہ ہے تو انسان اگر 24 گھنٹے اللہ کی عبادت میں ہی لگا رہے تب بھی اس کا حق ادا نہیں کر سکتا کیونکہ مقصد یہ اب اسکول ہے کوئی ادارہ ہے اس کے قیام کا مقصد کیا ہے تعلیم کا حصول اگر وہاں جا کے تعلیم ہی حاصل نہ کی جائے دیگر چیزوں میں ہی بچے لگے رہیں تو اصل مقصد کی طرف ہم نہیں جا رہے مسجد میں جانے کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت نماز پڑھنا ہے کوئی مسجد میں جائے لیکن نماز ہی نہ پڑھے تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ وہ مسجد میں جانے کا حق ادا نہیں کر رہا کوئی آدمی کسی کمپنی میں جا رہا ہے کہیں جاب پہ جا رہے تو کام کرنے کے لیے جا رہے وہاں جا کے انسان کام ہی نہ کرے تو کمپنی والے اس کو رکھیں گے کیا نہیں کیونکہ اصل مقصد جس کے لیے آپ کو رکھا گیا آپ اس مقصد میں ہی کامیاب نہیں ہو رہے وہ مقصد ہی پورا نہیں کر رہے تو اس وجہ سے آپ کو کمپنی سے نکال دیا جائے گا جاب سے نکال دیا جائے گا اسکول سے نکال دیا جائے گا ادارے سے نکال دیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ نے جو انسانوں کو اس دنیا میں بھیجا اس کا اللہ نے مقصد بیان فرمایا کہ ہم نے صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا جب اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو اصل مقصد دنیا میں آنے کا یہی ہے جب دنیا میں آنے کا مقصد یہ ہے تو توجہ مقصد کی طرف ہی انسان کو رکھنی چاہیے باقی جو دنیا کی چیزیں ہیں کاروبار ہے ملازمت ہے بیوی بچے ہیں کھانا پینا ہے سونا اٹھنا بیٹھنا جاگنا یہ ساری ضروریات ہیں جب ضروریات ہیں تو ضروریات کو ضروریات کی حد تک رکھنا چاہیے دوسری طرف اللہ نے رزق کا ذمہ اپنے ذمہ لیا ہو تو انسان کو اتنی محنت کرنی چاہیے کہ جس میں وہ اپنا معاش بیوی بچوں کا ان کے اخراجات کو نکال سکے ضرورت کی حد تک لیکن اگر انسان اس نوکری کو اس جاب کو اس کاروبار کو اسی کو مقصد بنا لے اور دن رات اسی میں مشغول ہے نہ نماز کی کوئی فکر نہ روزے کی کوئی فکر نہ حج کی کوئی فکر نہ زکوٰۃ کی کوئی فکر نہ اعمال کی کوئی فکر نہ بیوی بچوں کی تربیت کی کوئی فکر بس سارا دن انسان کمانے میں لگا ہوا ہے اس کا مطلب انسان اپنے مقصد سے کیا ہو چکا ہے غافل ہو چکا ہے تو جب غافل ہو چکا ہے تو یہیں سے انسان کی تباہی کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے
आज हर घर में देखें कि हर बंदे का मकसद क्या है, पैसा कमाना, हर बंदे का मकसद नौकरी, हर बंदे का मकसद जॉब, हर बंदे का मकसद एक से दो, दो से चार, चार से दस, दस से बीस। तो नतीजा क्या है कि हर घर में बेबरकती है। अल्लाह से दूरी जब इख्तियार करेंगे, दीन से दूरी इख्तियार करेंगे, तो फिर हमारे आमाल यही होंगे। पूरे मुल्क का इस टाइम हाल देख लें, कैसे महंगाई के तूफ़ान में, महंगाई के अज़ाब में, अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब ही। बस अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें असल मकसद इस दुनिया में जो भेजने का मकसद है उसकी तरफ सारी उम्मत की अगर तवज्जो हो जाए तो अल्लाह ताला हमारे आमाल सारे के सारे, हमारे जितनी भी चीज़ें हैं, अल्लाह ताला सबको क्या फरमा देंगे, दुरुस्त फरमा देंगे। तो असल मकसद की तरफ तवज्जो की ज़रूरत है। आपकी लोग कहते हैं ना, जी हम तो सारा दिन मुलाजमत करते हैं, हम तो सारा दिन मजदूरी करते हैं, इसलिए हम रोज़ा नहीं रखते। ये देखिए, रोज़ा रखना फ़र्ज़ है, रोज़ा रखना ज़रूरी है, काम करना ज़रूरी नहीं है, फ़र्ज़ नहीं है। असल रोज़ा फ़र्ज़ है। रोज़े काम की वजह से अगर आप रोज़ा छोड़ रहे हैं तो जायज़ नहीं है। आप मकसद को छोड़ के गैर मकसद की तरफ जा रहे हैं। हाँ, रमज़ान में इंसान को चाहिए कि अपने कामों को थोड़ा सा हल्का कर दे ताकि ये रमज़ान के रोज़े में खलल ना पड़े, और हमारे इदारे वालों को भी चाहिए। और आमतौर पर ऐसा होता भी है कि रमज़ान में तख़फीफ़ कर दी जाती है कि वैसे टाइमिंग जो है मिसाल के तौर पर सुबह 8 से लेके शाम 6 बजे तक या 5 बजे तक, लेकिन रमज़ान की टाइमिंग सुबह 9 से लेके 1 बजे तक कर दी जाती है। तो हमारे इदारे भी इन चीज़ों का ख्याल करते हैं। जब वो ख्याल करते हैं तो हमें भी ख्याल करना चाहिए कि हम एक काम की वजह से अपने जो फ़राइज़ हैं उनको हम छोड़ दें, इसकी कतान कहीं भी इजाज़त नहीं है। तो बड़ी अहम आयत है कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने इंसानों और जिन्नात को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। तो असल मकसद अल्लाह की इबादत है, और अल्लाह की इबादत में जो चीज़ मुखिल हो उसको ख़त्म कर देना चाहिए या उसको हटा देना चाहिए। इसके बाद सूरतुत तूर है। सूरतुत तूर में भी अल्लाह ताला ने जन्नत के अहवाल को, जन्नत में जाने वालों के अहवाल को, उन लोगों का तज़किरा फरमाया, और उसी में अल्लाह ताला ने तसल्ली के वाक्य को भी बयान फरमाया कि एक आदमी जब क़यामत के दिन ऊंचे दर्जात पे चला जाएगा, जन्नत में चला जाएगा, तो उस टाइम वो हसरत करेगा कि मैं अपने बीवी बच्चों से क्या करूँ, मुलाकात करूँ, अपने रिश्तेदारों से मुलाकात करूँ। अब वो नीचे के दर्जे में होंगे, नीचे वालों को चाहत होगी कि हम अपने जो बुज़ुर्ग हैं, वालिद हैं, या हम अपने जो रिश्तेदार हैं उनसे मतलब वो ऊपर के दर्जे में हो। तो एक सूरत तो ये कि अल्लाह ताला ऊपर वाले दर्जे वालों को कहें कि तुम क्या चले जाओ, तुम्हारा दर्जा भी नीचे वाला कर दिया जाता है, तो ये तो अल्लाह की शान के क्या है, खिलाफ़ अल्लाह ऐसा नहीं करेंगे। तो अल्लाह ताला की जो रहमत बड़ी वसी है, तो अल्लाह ताला ये कहेंगे कि जो नीचे वाले दर्जात वाले हैं इनको ऊपर के दर्जों में क्या कर देंगे, भेज देंगे, ताकि इंसान की ख्वाहिश क्या हो जाए, पूरी हो जाए, और वो अपने अजीज़ व अकारिब इन लोगों से मिल सके। तो अल्लाह ताला ने यहाँ अपनी एक नियमत को क्या किया है, बयान फरमाया। उसके बाद सूरतुन नजम है। वन नजमी इदा हवा मा ज़ल्ला साहिबकुम व मा गवा, शुरू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात को बयान किया कि जो कुफ्फार उल्टी सीधी बातें करते हैं ऐसा नहीं है, बल्कि वमा साहिबकुम, तुम्हारे साथी जो हैं इनको कोई भूल नहीं होती, ये अपनी तरफ से कोई बात नहीं कहते, ये अपनी तरफ से कोई इस तरह की बात, बल्कि जो इनको वही की जाती है सिर्फ वही क्या करते हैं, बयान फरमाते हैं। और यहाँ साहिब का इस वजह से कि कोई नए आदमी नहीं है कि अचानक आके तुम लोगों को तबलीग शुरू कर दी, नहीं, बचपन से तुम्हारे साथ, पैदाइश यहीं मक्का मुकर्रमा में हुई, यहीं इनका बचपन गुजरा, यहीं इनकी जवानी गुजर रही है, यहीं इनको नबूवत अता फरमाई, यहीं ये लोग तबलीग कर रहे हैं। आज तक कभी इनके किरदार में किसी को कोई शुबा है, फिर तो वो बात करें कि ये आज भी गलत बयान कर रहे हैं, लेकिन आज तक जब इस बंदे ने नबूवत से पहले कभी कोई गलत बात, गलत चीज़, गलत काम कुछ भी हमारे सामने नहीं है, तो आज भी अगर वो कोई बात कर रहा है अल्लाह की तरफ से, तो इसका मतलब ये आदमी बहका हुआ नहीं है, बिल्कुल होशो हवास के साथ, पूरी चीज़ों के साथ अल्लाह ने इनको सलाहियत दी, और ये अल्लाह ताला की तरफ से कलाम दिया गया है जो ये शख्स क्या कर रहा है, बयान फरमा। और दूसरा, इस सूरत नजम में अल्लाह ताला ने एक क़्यामत के हालत को बयान फरमाया कि वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा अख़रा, कि क़्यामत के दिन कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। कि क़्यामत के दिन जब नफसी नफसी का आलम होगा, अल्लाह ताला सबको अपने सामने खड़ा करेंगे, तो उस टाइम हर इंसान अपने आमाल का मुकल्लफ है। इंसान ये नहीं कहेगा कि दूसरों का बोझ उठा ले, जिस तरह दुनिया में ये बहुत सारे लोग हैं वो कहते हैं जी बस हमारी बात मान लो
सही है, हमारी बैत कर लो, बाकी क्यामत के दिन हम तुम्हारा बेड़ा क्या कर देंगे, पार करा देंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी औलाद को क्या की, यही तबलीग फरमाई। हज़रत नूह अलैहि सलाम ने भी अपनी औलाद को क्या कहा था कि तुम्हें क्यामत के दिन कोई बचा नहीं सकेगा, नबूवत तुमको बचा नहीं सकेगी, बल्कि तुम्हारे अपने आमाल क्या होंगे उस दिन काम आएंगे। कोई आदमी किसी और का बोझ वहाँ पर नहीं उठाएगा। ये जो मुशरिकीन मक्का दूसरों को कहा करते हैं, ये क्या क्यामत की बातें करते रहते हैं। सही, क्यामत के दिन हम अगर कोई अजाब हुआ, हम तुम्हारे जिम्मेदार हैं, हम तुम्हें क्या करेंगे, अजाब से बचाएंगे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं नहीं, कोई किसी को अजाब से नहीं बचाएगा उस दिन। हर बंदा अपने अमाल का क्या होगा, मुकल्लफ हो। तो हमारे उन लोगों को भी समझना चाहिए जो पीरों की बातों पर, जो बुजुर्गान ये जो मज़ारात पे जाके उल्टे सीधे काम कर लेते हैं और यही अपनी नजात का सबब समझते हैं और यही समझते हैं कि क्यामत के दिन ये हमें बुज़ुर्ग या क्यामत के दिन हमें ये वली जो है ये बचा लेगा। नहीं, ऐसा नहीं। हाँ, उनके वसीले से आप दुआ कर सकते हैं, उनके सदक़े से आप दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह जिस तरह इनकी ज़िंदगी गुजरी है उस तरह हमें भी अमल करने की तौफीक अता फरमा। इस तरीके से या उनका वसीला कि अल्लाह ये तेरे बुज़ुर्ग बंदे हैं, इनके सबब से हमारी दुआओं को भी क्या कर ले, कबूल फरमा ले। हाँ, वसीले के तौर पर कर सकते। लेकिन ये कहना कि जी वही हमारा बेड़ा पार करवा देंगे और हमें कोई अमल करने की ज़रूरत नहीं है, हमें नमाज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हमें रोज़ा रखने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हमने सिर्फ बैत कर ली है या हम इस पीर को मानते हैं, हम इस बुज़ुर्ग को मानते हैं, ये हमें क़यामत के दिन पार करवा देगा, ऐसा नहीं होगा। बल्कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इस सूरत में कि हर बंदा अपने आमाल का खुद क्या है, मुकल्लफ है, और उसको अपने हिसाब का क्या, अपने आमाल का क्या देना पड़ेगा, हिसाब देना पड़ेगा। उसके बाद अल्लाह ताला ने सूरतुल कमर बयान फरमाई, इसमें भी अल्लाह ताला ने क़यामत का अहवाल का तज़किरा फरमाया और उसमें एक ख़ास अहम बात कुरान मजीद से मुतालिक बयान फरमाई कि वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्री फहल मिन मुद्दकिर, कि हमने कुरान को समझने के लिए क्या कर दिया है, आसान कर दिया है, तो है कोई इसको समझने वाला, गौर व फिक्र इसमें करने वाला। अगर कोई इंसान इसमें गौर व फिक्र करेगा तो इंसान ज़रूर हिदायत पर क्या हो जाएगा, गामजन हो जाएगा। इंसान के लिए अल्लाह ने कुरान को आसान फरमाया, चाहे कुरान पढ़ने के लिहाज से हो, चाहे कुरान याद करने के लिहाज से हो। आप देखें, 7 साल का बच्चा, 5 साल का बच्चा, 8 साल का बच्चा, 10 साल का बच्चा कुरान मजीद क्या कर लेता है, याद कर लेता है। और इसी तरीके से अल्लाह ने कुरान को समझना भी क्या फरमा दिया, आसान फरमा दिया, कि जो इंसान के मतलब की चीज़ें हैं, जो इंसान की इस दुनिया में ज़रूरियात हैं, जो इंसान के मसाइल हैं, उस सारे के सारे मसाइल उनका हल अल्लाह ने कुरान मजीद में क्या कर दिया, बयान फरमा दिया। तो इस वजह से ज़रूरत है कि कुरान मजीद को सबसे पहले तो दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ पढ़ना आना चाहिए, उसके बाद कुरान मजीद याद करना चाहिए, उसके बाद कुरान मजीद के मफाहीम को, मसाइल को समझकर अपनी ज़िंदगी में उसको लागू करना चाहिए। अगर तो हम ये सब करेंगे तो तब तो हम कामयाब होंगे, वगरना अगर हम इस कुरान को छोड़ देंगे, इस कुरान को पसे पश्त डाल देंगे, इसके अहकाम पे अमल नहीं करेंगे, तो फिर जलालत और गुमराही ये हमारा मुकद्दर बन जाए। तो अल्लाह ताला हमें इस कुरान को समझने की, पढ़ने की और इस पर अमल करने की तौफीक अदा। और सबसे पहले देखें, कुरान मजीद को पढ़ना आना चाहिए, तलफ़ुज़ के साथ पढ़ना आना चाहिए। हमारे माशाल्लाह हजरात जो हैं पीएचडियां कर जाते हैं, बड़ी बड़ी डिग्रियां दुनिया की हासिल कर लेते हैं, उसके लिए लाखों करोड़ों रुपया क्या कर दिया जाता है, सर्फ कर दिया जाता है। लेकिन असल मकसद, जिस मकसद के लिए अल्लाह ने दुनिया में भेजा, अल्लाह ने कुरान मजीद नाजिल फरमाया, मुसलमानों की किताब कुरान मजीद है, लेकिन उसको पढ़ने में कोताही, उसको पढ़ने के लिहाज से तलफ़ दुरुस्त नहीं, उसको पढ़ने के लिहाज से इंसान की मेहनत नहीं है, तो ये बड़े घाटे का सौदा। तो सबसे पहले तो कुरान मजीद को पढ़ना आना चाहिए दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ। जहां हम दीगर चीज़ों पे, दीगर डिग्रियों पे, दीगर बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में इतना पैसा सर्फ कर देते हैं, तो वहां कुरान मजीद की तालीम हम क्यों नहीं हासिल कर सकते। तो अपने बच्चों को, अपने लोगों को और सबसे पहले ख़ुद अपने आप को कुरान मजीद सही पढ़ने का आदि बनाएं। कल को आप मुसलमानों के नुमाइंदे बन जाएं, सदर बन जाएं, वज़ीर आज़म बन जाएं, कोई MNA बन जाएं, MPA बन जाएं, कोई वज़ीर बन जाएं, और वहाँ कभी कुरान मजीद की कोई तिलावत आप पढ़ें, गलत पढ़ दें, तो पूरी दुनिया में आप मुसलमानों के लीडर होते हुए इस्लाम का नाम क्या कर देंगे, बदनाम कर। तो इस वजह से सबसे पहले तो कुरान मजीद पढ़ना आना चाहिए, चाहे वो आलिम है चाहे गैर आलिम है,
सबसे पहला काम कुरान मजीद तलफ्फुज के साथ पढ़ना है, फिर उसके बाद इसके मफाहिम को समझना और अपनी ज़िंदगी में उसको लागू करना, ये बड़ा अहम है, बड़ा ज़रूरी। इसके बाद अल्लाह ताला ने सूरतुर रहमान बयान फरमाई, जिसको उरुसुल कुरान भी कहा जाता है, और उस कहते हैं दुल्हन। तो कुरान मजीद की जीनत, कुरान मजीद की खूबसूरती सूरतुर रहमान। अल्लाह ताला ने तकरीबन 31 मरतबा फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नियमतों को झुठलाओ। ये पिछली सूरतों में अज़ाबात का तज़किरा था, तो इस सूरत में अल्लाह ताला ने अपनी नियमतों का, जो दुनियावी नियमतें हैं या उखरवी नियमतें हैं, उनका तज़किरा फरमा कर उन अपने एहसान को जतलाया है कि अल्लाह ने तुम पर इतनी नियमतें की, इतनी नियमतें की हैं, तुम कौन कौन सी नियमत को झुठलाओगे, किस किस नियमत का क्या करोगे, इनकार करोगे। इंसान अगर अपने वजूद में ही गौर करे, अल्लाह की हज़ारों नियमतें हमारे वजूद में, देखने की नियमत, सुनने की नियमत, चखने की नियमत, खाने की नियमत, सूंघने की नियमत, समझने की नियमत, पकड़ने की नियमत, चलने की नियमत, दिल की नियमत, गुर्दों की नियमत, फेफड़ों की नियमत, सारे निज़ाम इंतज़ाम की नियमत, खून के दौरानिए की नियमत, सांस के आने की नियमत, जाने की नियमत, ये सारी अल्लाह ताला की क्या है, नियमतें हमारे वजूद के अंदर। फिर से बाहर हट के देखें, हर तरफ अल्लाह ताला ने कितनी नियमतें हमें मैसर फरमाई हैं, लेकिन इस पर हम शुक्र अदा नहीं करते। हालांकि अल्लाह ताला ने दूसरी सूरत में फरमाया, लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम नेमतों पर शुक्र अदा करोगे तो हम तुम्हारी नेमतों में इजाफा कर देंगे। अगर कोई इंसान चाहता है कि मेरे माल में इजाफा हो, तो उसको चाहिए शुक्र अदा करना शुरू कर दे अल्लाह ताला। अगर इंसान चाहता है मेरे आमाल में इजाफा हो, तो उस पर शुक्र अदा करना शुरू कर देना चाहिए। अगर इंसान चाहता है मेरे इल्म में इजाफा हो, तो उस पर शुक्र अदा करना शुरू कर देना चाहिए। अल्लाह ताला अगर शुक्र करेंगे तो अल्लाह ताला नेमतें मजीद अता फरमाएंगे। और वला इन कफर तुम इन आज़ाबी लशदीद, और अगर मेरी नियमतों की किसी भी तरह नाशुक्री करोगे, तो फिर मेरा आज़ाब बड़ा सख्त है कि मैं इन नियमतों को तुमसे क्या कर लूँगा, छीन लूँ। तो इस वजह से जितनी नियमत अल्लाह ने सेहत की, जवानी की, तंदुरुस्ती की, देखने की, सुनने की, सारी नियमतें जो अल्लाह ने अता फरमाई हैं, इसका शुक्र अदा किया। शुक्र एक तो ज़ुबान से भी अदा कर सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि लकल हम्दु वलका शुक्र, और दूसरे अपने किरदार से, अपने गुफ्तार से भी अदा कर सकते हैं कि जिस मकसद के लिए वो नेमत दी गई, उसी मकसद में उसको क्या किया जाए, इस्तेमाल किया जाए। अगर उस मकसद में इस्तेमाल कर रहे हैं, तो तब तो ये नेमत क्या है, सही, हम इसका हक अदा कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे किसी आदमी ने आपको रहने के लिए, रिहाइश के लिए घर दिया, अब आप उस घर के अंदर तमाशा शुरू कर दें, उस घर के अंदर शराबें शुरू कर दें, उस घर के अंदर तोड़ फोड़ शुरू कर दें, तो ये तो नाशुक्री है ना। उसने आप पे एहसान किया, आपको नेमत दी, आपको घर दिया, आप उसको नुकसान कर रहे हैं। तो इसी तरीके से अगर अल्लाह ने हमें ये नेमतें दी हैं और हम उसको अल्लाह की मर्जी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये इन नेमतों की बहुत बड़ी नाशुक्रिया, अल्लाह ताला हमारी इससे हिफाजत करें। तो ये सूरतुर रहमान में, सूरतुर रहमान में अल्लाह ताला ने इन तमाम नेमतों का तज़किरा फरमाया, दुनियावी भी और उखरवी भी। और फिर बार बार अल्लाह ने फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओ। इसके बाद सूरतुल वाकिया है, इसमें भी शुरू में क़यामत का तस्करा है, फिर क़यामत के दिन तीन तरह के लोग होंगे, कुछ वो लोग होंगे जिनके नामाल दहने हाथ में दिया जाएगा, कुछ वो लोग होंगे जिनका नामाल बहने हाथ में दिया जाएगा। तो अल्लाह ताला ने यहाँ अलग अलग क़यामत के अहवाल के लिहाज से, क़यामत के दिन जो अहवाल होंगे, जो हालात होंगे, उनका अल्लाह ताला ने सूरतुल वाकिया में तस्करा करा। और सूरतुल वाकिया जो है बड़ी अहम सूरत है, इसके बहुत सारे फ़ज़ाइल भी हैं। इसकी फजीलत ये भी है कि जो शख्स सूरतुल वाकिया का रोज़ाना एहतमाम करे, यानी रोज़ाना सूरतुल वाकिया की तिलावत करे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कभी फ़क्र व फाका में मुब्तला नहीं हो, इस पर कभी रिस्क की तंगी नहीं होगी। तो अगर हम चाहते हैं हमारे रिस्क वसी हो, उसमें अल्लाह बरकत अता फरमाए, तो सूरतुल वाकिया की तिलावत का मामूल बनाए रोज़ाना। सूरतुल मुल्क जिस तरह उसकी फजीलत है रोज़ाना, उसको पढ़ें, क़यामत के दिन कब्र के अज़ाब से ये क्या करेगी, हिफाजत फरमाएगी। सूरह यासीन जिस तरह हम रोज़ाना तिलावत करते हैं बरकत के लिहाज से, तो इसी तरीके से सूरतुल वाकिया को भी रोज़ाना तिलावत में इसका मामूल रखना चाहिए। तो इस सूरत में अल्लाह ताला ने क़यामत के अहवाल का तज़किरा फरमाया, इन चीज़ों का तज़किरा फरमाया, और एक अदब कुरान मजीद का भी अल्लाह ने बयान फरमाया कि ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, कि कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम है, अल्लाह ताला की किताब है। जब अल्लाह ताला की किताब है, तो लिहाजा उसका तकद्दस हमें, उसका, हमारा ईमान हमें इस चीज़ का तकाजा करता है
कि इसको बग़ैर वुज़ू के बग़ैर तहारत के हाथ ना लगाए, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, कि इसको ना छुआ जाए मगर खूब पाकी हासिल कर, कि इंसान की जो बातनी बीमारियाँ आप कह लें या जो बातनी अमराज हैं कि उनसे इंसान पाकी हासिल करके, कि इस्तिंजा है, कज़ाए हाजत है, या जिससे इंसान का वज़ू टूट जाता है, गुसल फ़र्ज़ हो जाता है, उन तमाम नापाकियों से पाकी हासिल करके वज़ू की सूरत में या गुसल की सूरत में फिर इस कुरान को हाथ लगा सकता है, वगरना इस कुरान मजीद को नापाकी की सूरत में, बेवज़ू की सूरत में हाथ लगाना जायज़ नहीं, आदाब के भी ख़िलाफ़ है वैसे भी जायज़ नहीं। तो उसका अल्लाह ताला ने तज़किरा फरमाया कि ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून। उसके बाद सबसे आखिर में सूरतुल हदीद है, हदीद लोहे को कहते हैं, लोहे के अल्लाह ने फ़ज़ाइल बयान फरमाया, और इसमें एक अहम आयत है, इअलमु अन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुं व लहुं व ज़ीनतुं व तफ़ाखुरुन बैनकुम व तकासुरुन फिल अमवाली वल औलाद, कि अल्लाह ने इंसान की पूरी ज़िंदगी को तशबीह देकर एक मिसाल दी है, कि इंसान जब बचपन में पैदा होता है, बचपन में पैदा होने के बाद बचपन का जो ज़माना है इसमें ज़्यादातर इंसान का क्या शौक़ होता है, खेल कूद। तो इन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुं व लहुं, कि ये दुनिया की ज़िंदगी क्या है, खेल कूद है, तमाशा है। और उसके बाद वज़ीनतुन, फिर जब इंसान जवानी की उम्र में आता है, लड़कपन जिसको हम कहते हैं, कि जब बालिग होने लगता है 14-15 साल, 18 साल, 20 साल की उम्र, 25 साल, तो उस टाइम इंसान को जीनत का शौक़ होता है, बनने संवरने का, अपने फैशन का, इन चीज़ों का, बाल कैसे बनाऊँ, स्टाइल कैसे बनाऊँ, इन चीज़ों का अल्लाह ने तज़किरा बना। उसके बाद वतफ़ाखुरुम बैनकुम, और उसके बाद तीसरा, जब इंसान जवानी की उम्र को पहुंच जाता है, 30 साल 25 साल, तो उस टाइम दूसरे पे फ़ख्र करना कि मेरे पास माल ज़्यादा है, मेरे पास घर अच्छा है, मेरी जॉब अच्छी है, मेरी ये चीज़ें अच्छी हैं, तो तफ़ाखुर, आपस में फ़ख्र करना। और जब इंसान बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाता है तो फिर और तो कुछ नहीं कर सकता, व तकासुरुन फिल अमवाली विल औलाद, तो औलाद और माल की कसरत पर क्या करता है, फ़ख्र करता है, क्योंकि यही इंसान का बुढ़ापे की सूरत में आसरा बनते हैं, जो माल इसने कमाया था वो, और इसी तरीके से जो औलाद थी वो अब इसका क्या बनेगी, सहारा बनेगी। तो अल्लाह ताला ने इस पूरी ज़िंदगी के मंजर को इस आयत में अल्लाह ताला ने क्या किया है, पेश फरमा। तो इस वजह से जब ये बुढ़ापे में माल हमारा सहारा बनेगा, बुढ़ापे में औलाद हमारा सहारा बनेगी, तो इसलिए ज़रूरत है कि इंसान अपने माल को भी सही सिमत में, सही तरीके में इस्तेमाल करे, सही तरीके से अल्लाह ताला ने जो जो हुकूक़ मुकर्रर फरमाया उनमें भी इसको इस्तेमाल करे, और इसी तरीके से औलाद की इंसान अच्छी तरबियत करे, ताकि यही औलाद बड़ी होकर अपने वालिदैन की बुढ़ापे में खिदमत गुजार बने, उनका सहारा बने। बस अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला ने जो कुछ आज पढ़ा गया, अल्लाह ताला इस पर अमल करने की और इसको अपनी ज़िंदगी में अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आज हमारा 27वां सिपारा भी मुकम्मल हो गया, कल इंशाल्लाह 28वें पारे का खुलासा आप हजरात के सामने बयान किया जाएगा। यहाँ सिर्फ खुलासा इशारतन बयान किया जाता है वक्त की किल्लत की वजह से, और अक्सर मैं कहता रहता हूँ कि जब इशारा आपको मिल गया कि सूरत में ये चीज़ें बयान हुई, तो अब हमारा हमारी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि हम तफासीर में एक एक आयत को तफसील से क्या करें, पढ़ें, उसको समझें, बच्चों को समझाएं, और उसको अपनी ज़िंदगी में अपनाने की कोशिश करें, ताकि हमारी दुनिया के साथ साथ अल्लाह ताला हमारी आखरत भी अच्छी फरमा दे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।